मजा आ गया। अपनी एक्सपीरियंस शेयर करिए। आज पहली बार पता चला कि जमुना का पानी इतना अच्छा होता है, और मुझे बताया किसने बताया, शाहरुख के वाटर प्यूरिफायर ने, जो टेक्नोलॉजी मुझे बड़ी जबरदस्त टेक्नोलॉजी लगी। मुझे पहली बार सुनाई थी जो इंडिया में सिर्फ इन्होंने करी है, दैट इज डिसरप्टर टेक्नोलॉजी करके यूज करके जो किया, और जो यमुना का पानी ऐसा लग रहा है जैसे मतलब इसका मजा ही अलग आ रहा पानी पीने का। थैंक यू। तो आपको थोड़ा डर लग रहा था? थोड़ा डर लग रहा था पीने से पहले? जब वेस्टीज और शार्प साथ है तो डरने की कोई बात नहीं। थैंक यू वेरी मच, विश यू वेल। पानी पिया अपने प्यूरीफायर का, और जो उसका टेस्ट है एकदम मीठा पानी। ऑल्दो मुझे बाद में मालूम चला कि वो जमुना वाटर था, बट एकदम नॉर्मल वाटर जैसे हम लोग अपने नॉर्मल किसी अच्छे आरओ का पानी पीते हैं, वैसा एक टेस्टी वाटर मैंने पिया। थैंक यू। ओके, गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप सब लोगों का स्वागत है वेस्टीज एयर वाटर प्यूरीफायर की लॉन्चिंग के ऊपर। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि वेस्टीज हमेशा कुछ ना कुछ नया करती आई है, और इस बार भी बहुत ज़बरदस्त। अभी मैंने कॉफ़ी पानी को कन्वर्ट करने के बाद जब उसे पिया तो उसका टेस्ट एकदम लाजवाब था। एक्चुअल में क्या है कि मेरे घर में जो पहले वाटर प्यूरीफायर लगा हुआ है, उसका जो टेस्ट है और इसके टेस्ट में बड़ा फर्क था। उसको जो मैं पीता हूँ ना, तो उसमें मैंने देखा है कि वो एक वाटर की तरह महसूस होता है, लेकिन उसके अंदर स्वीटनेस नहीं होती। लेकिन इसके अंदर स्वीटनेस। अभी मैंने यहाँ पे शार्क का एयर वाटर प्यूरीफायर जो लॉन्च हुई है उसका मैंने पानी पिया है, उसको ट्रीट करके पानी पिलाया गया है। जमुना का वाटर जो कि 900 TDS थी, बिल्कुल काला नाले का पानी। मैं सोचा था कि पहले मैं पीऊँ कि नहीं पीऊँ, बट वो जब ट्रीटमेंट होके जब ग्लास में दिया गया, उसका जो कलर था बिल्कुल क्लियर वाइट, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट। और जब मैंने डर के पिया तो वो इतनी स्वीट थी। मेरे घर में भी आरओ लगे हुए दूसरी कंपनी का, बट वो थोड़ा सा कड़वा पानी देता है। तो मैं तो पूरा 200% कन्विंस्ड हूँ। पुराने को फेंकने जा रहा हूँ और इसको इंस्टॉल करने जा रहा हूँ, और अपने टीम में सारे जितने भी लोग हैं 4-5 हज़ार, सबके घर में वाटर प्यूरीफायर जो है चेंज करने जा रहा है। थैंक यू सो मच। इसका पानी मीठा है, जैसे थोड़ा सा घर में जो वाटर प्यूरीफायर हम लोग अभी लग रहा है मुझे थोड़ी हार्डनेस रहती है, जो थोड़ा टेस्ट अलग सा आता है वो है। इसमें नहीं, एकदम नेचुरल लग रहा है, एकदम अच्छा पानी पिया। ये जो हमने अभी वाटर अभी टेस्ट किया है, ये मतलब अगर हमें बताया नहीं जाता ये यमुना का है तो पता ही नहीं लग रहा था कि यमुना का है। और जो हम घर में नॉर्मल अपना जो आरओ यूज़ कर रहे हैं पहले से, वो भी एक अच्छे ब्रांडेड कंपनी का है, बट इसमें और इसमें ज़मीन आसमान का अंतर है। इसे पीने के बाद ऐसा लग रहा है कि प्यास तो बुझी एक तसल्ली, मतलब अंदर से बहुत अच्छी सी फीलिंग भी आई, और बिल्कुल नहीं लग रहा कि ये वहाँ का पानी। और मीठापन भी है नो डाउट इसमें, जैसे हम लोग पीते हैं उसमें थोड़ा सा बाद में एक हल्का सा खारापन आता है। इसे पीने के बाद हम ये जज कर पाए। पहले तो हमें वही अच्छा लग रहा था, हमें लगता था वही बेस्ट है, पर जब हमने ये पानी पिया तो तब हमें पता लगा कि उसमें कुछ है और जो उसमें नहीं है वो इसमें है, मतलब तब हम जज कर पाए। तो एक्सीलेंट, मुझे पी के बहुत अच्छा लगा, और मुझे लग रहा है पीने के बाद जैसे हमने गंगा जल पी लिया, एक अंदर से प्योरिटी वाली भी फीलिंग आई। थैंक यू। पिया हूँ तो बिल्कुल काला था देखने में, और जब मशीन में डालने के बाद निकला बिल्कुल वाइट पानी था, और टेस्टी भी बहुत था। गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। बहुत अच्छा लग रहा है, आज हमारा वाटर प्यूरीफायर लॉन्च हुआ है, और इतना ज़बरदस्त, मतलब हमने आज ये जमुना का पानी पिया है। और जैसे जमुना का पानी हमने वैसे देखा कितना गंदा होता है, कैसे कितना डर्टी होता है, हम नहीं पी सकते, बट हमने ये पिया, बिल्कुल प्योर वाटर है। आपको कैसा लग रहा है पानी का टेस्ट? बहुत टेस्टी लग रहा है। आपके घर के पानी से बेहतर है? बहुत डिफरेंट है, पता लग रहा है, मतलब खुद को अच्छा फील हो रहा है। एंड मैं चाहूँगी कि जल्दी से जल्दी ये लॉन्च हो और मैं अपने घर में लगाऊँ, ताकि हम लोग सब स्वस्थ रह सकें। और थैंक यू सो मच, थैंक्स करना चाहूँगी वेस्टीज को, वेस्टीज मैनेजमेंट को, थैंक यू सो मच। जो अभी ये जो शार्प कंपनी का जो वाटर प्यूरीफायर है, अभी मैंने इसका पानी पिया, जो यमुना नदी का जो है, कभी सोचा भी नहीं था कि यमुना नदी का अगर कोई उसमें नहा ले तो बीमारी लग जाए, पीने की तो बात दूर की बात है। और मुझे बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगा कि भाई जो है मतलब ये बहुत ही अच्छा है, और मैं तो ज़रूर इसे अपने घर के लिए लूँगा, और ये बहुत बढ़िया चीज़ है। घर के जो पानी पीते हैं उससे टेस्ट किस तरीके से? उससे बेहतर है और बढ़िया है। आज काफ़ी कुछ सीखने को मिला। थैंक यू। गुड मॉर्निंग, माय नेम इज जितेंद्र सैन। जैसा कि आज क्राउन प्लाजा ओखला के अंदर वेस्ट वाटर प्यूरीफायर का डैम हुआ है यहाँ पे, एंड ये आप देख सकते हैं कॉफ़ी एंड यमुना वाटर कुछ लिया गया है, एंड ये आपके सामने है, एंड ये हमारा वाटर प्यूरीफायर। तो इसका फिल्टर करके ये वाटर मेरे हाथ में है, एंड यू कैन से बिल्कुल जो इसका टेस्ट है काफ़ी डिफरेंस है, एंड मिठास काफ़ी है इसके अंदर, ठीक। एंड यू कैन से यमुना वाटर
इसको फिल्टर करके, ठीक है, प्योर वाटर मेरे हाथ में है। एंड कॉफ़ी, जैसा कि आप जानते हैं इसका जो TDS होता है 900 प्लस होता है कॉफ़ी का, एंड अभी 100 माइनस इसका TDS हो चुका है। शार्प वाटर प्योरीफायर लॉन्च हुआ है और मैंने फर्स्ट टाइम हिम्मत करी कि मैंने यमुना वाटर जो क्लीन हुआ उसको पिया और बहुत ही अच्छा टेस्ट है। ज़रा सा भी डर नहीं था क्योंकि एक तो शार्प है प्लस वेस्टीज है तो बेस्ट लेकर के आएगा। तो मुझे वाटर का टेस्ट बहुत अच्छा लगा और मैं डेफिनेटली लेने वाली हूँ ये वाटर प्योरीफायर अपने घर के लिए। थैंक यू। आज जो यहाँ पे हमने शार्प वाटर प्योरीफायर लॉन्च किया है वेस्टीज ने हमारे लिए, सभी डिस्ट्रीब्यूटर्स, सभी इंडियन सिटीजन्स के लिए बेस्ट एवर प्रोडक्ट है। शार्प की जो क्वालिटी पे जो ट्रस्ट था वो ट्रस्ट आज एक लेवल और अप चला गया है विद दिस काइंड ऑफ प्रोडक्ट, विद दिस काइंड ऑफ फीचर्स जो हम आपको जरूर एक्सप्लेन करेंगे 1-on-1 सेशन में। आज यमुना का वाटर जो हम कभी सोच भी नहीं सकते पीने के लिए, वो मैंने आज यहाँ पे पिया एंड मैं आपके सामने बिल्कुल फिट हूँ, ठीक ठाक हूँ, बिकॉज दिस प्रोडक्ट बिलीव्स इन क्वालिटी, शार्प बिलीव्स इन क्वालिटी एंड वेस्टीज बिलीव्स इन क्वालिटी। थैंक यू सो मच, विश यू वेल्थ। गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं सुनील कुमार, क्राउन डायरेक्टर आपका गोला। आज यहाँ पे शार्प के वाटर प्योरीफिकेशन पे मैं यहाँ पे लॉन्चिंग में था और मजूमदार जी ने हमें इसके बारे में ट्रेनिंग दिया। बेहतरीन, ऑसम, माइंड ब्लोइंग। जब ये ट्रेनिंग दे रहे थे और इसकी प्रेजेंटेशन दे रहे थे, माइंड ब्लोइंग, यानी दिल गदगद हो रहा था। समझ में आ रहा था कि वेस्टीज अभी क्या करने जा रही है, हम सोच नहीं सकते। और जो शार्प और वेस्टीज दोनों मिलकर इस दुनिया के लिए वो टेक्नोलॉजी लेके आ रहे हैं। वो यमुना का वाटर पिया आपने? हाँ, मैंने यमुना उसका का वाटर बताइए। पिया और इतना ज़्यादा पोल्यूटेड वाटर, मैंने इसकी स्मेल ली पहले और तो मुझे लगा कि ये कौन सा पानी लेकर के आगे है। और उसके बाद प्योरीफिकेशन होकर के मैंने गिलास में पानी पिया तो मुझे लगा कि ये तो नॉर्मल वाटर जिस हिसाब से हमारी बॉडी के लिए ज़रूरत है वो वाटर है। तो अगर यमुना जी का जो पानी इतना पोल्यूटेड है, मोस्ट पोल्यूटेड रिवर इन इंडिया, जो यमुना जी वहाँ का पानी को प्योरीफाई कर सकता है, तो आपका नॉर्मल जो वाटर है उसको प्योरीफाई करेगा, आपकी हेल्थ के लिए बेस्ट है। थैंक यू, शुक्रिया, धन्यवाद, विश यू वेल, थैंक यू। हाय फ्रेंड, दिस इज गौरव चंद्रा, क्राउन डायरेक्टर। आज हमारा शार्प कंपनी के साथ वाटर प्योरीफायर लॉन्च हुआ और यमुना के पानी को आज हमने देखा, यहाँ पर लगा हुआ आप देख सकते हैं जैसे, और पीने के बाद जैसे मतलब वहाँ पे कोई 1% भी चांस नहीं लगा जो कि ये यमुना से पानी आया हुआ है। तो मैं समझता हूँ कि आज के डेट में जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वाटर डिजीज जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व कर रहे हैं हम सोसाइटी के लिए और हमारे इंडिया के लिए। थैंक यू वेरी मच। मेरा नाम पुष्पिका है, मैं डायमंड डायरेक्टर हूँ और मैं RO पहले लगाई थी, लेकिन जब घर हमने शिफ्ट किए तो RO साइड में रखा है। बिस्लरी का पानी पीते हैं, लेकिन जब बिस्लरी का पानी पीते हैं उसमें मेरे ख्याल से जो मिनरल्स है वो भी नहीं होता है। जो उसको पीने के बाद आज मैंने जो यमुना का पानी पिया, जो हमारा जो फिल्टर है शार्प का, उसको पीने के बाद हमें लगा कि बिस्लरी का पानी बिल्कुल बेकार से हमें वो नहीं पीने चाहिए। और जब मैं इसको यूज करूँगी तो मैंने उसको हिसाब लगा रही थी कि जो पूरे 1 महीने का जो हमारा खर्चा आता है उसको साल भर अगर मैं उसको जोड़ूँ तो डबल हो जाता है। उस बीसी प्राइस से 10,000 रुपये मेरा बचत लग रहा है मुझे, तो मैं बहुत जल्दी लेने वाली हूँ इसको। थैंक यू, विश यू वेल। अभी हमने वेस्टीज शार्प वाटर प्योरीफायर के थ्रू कॉफ़ी मिक्स्ड वाटर को प्योरीफाई किया और उसको जस्ट अभी हमने टेस्ट किया। तो उसके बाद इंस्टेंट हमने ये रियलाइज़ किया ये वाटर प्योरीफायर मार्केट में अवेलेबल सभी वाटर प्योरीफायर से यूनिक है, टोटली डिफरेंट। हमने अभी शार्प प्योरीफायर का पानी पिया, जो कि मैंने देखा कि जो पानी का प्योरीफायर होकर आ रहा है कि यमुना का वाटर था जो हमने प्योरीफाई करके पिया है और टेस्ट इतना अच्छा है पानी का। हम जब तक पानी पी रहे थे और इस पानी का डिफरेंस बहुत टेस्ट और टेस्ट भी चल रहा है कि हाँ पानी में कोई टेस्ट है। अब एक्चुअल पानी पीने का मन कर रहा है इस पानी को पीकर और बहुत अच्छा लग रहा है पानी। और हम बहुत जल्दी, मैंने तो सोच लिया है कि आज ही बुकिंग करानी है इसकी। आज वाटर प्योरीफायर का भी आज हम लोग यहाँ पर एक मीटिंग में है जहाँ पे जो पानी जो अशुद्ध पानी है यानी कि लोग उसको यमुना जी का पानी को शुद्ध मानता है, मगर आज यहाँ पर हमने ये देखा कि उस पानी को यहाँ पर प्यूरीफायर किया गया और वो पानी पीने से आज ऐसा लग रहा है कि मैंने अभी तक लाइफ में पानी नहीं पी थी। 28 साल हो गया दिल्ली में रहते हुए, मगर हम वो आम पानी जो पीते थे वो आज पानी पी करके ऐसा लग रहा है कि हमारी जो लाइफ है और 10 साल बढ़ जाएगी। तो ये वाटर प्यूरीफायर को इस्तेमाल करना पड़ेगा और इसको लगाना पड़ेगा, बैंक से रुपया निकालना पड़ेगा,
और ज़िंदगी को जीना पड़ेगा। विश यू ऑल। The much unweighted water purifier is हाय, गुड मॉर्निंग एवरीवन। सो आज हम लोगों ने यहाँ पे वाटर प्यूरीफायर का पूरा प्रेजेंटेशन देखा एंड उसको पूरी तरह से थरली समझा। मैं आप सबको यही कहना चाहती हूँ, ये आपके बिजनेस को पूरी तरह बदल सकता है क्योंकि हर जन की इसकी ज़रूरत है। सो इसको अच्छे से समझिए, जानिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको पहुँचाइए। थैंक यू सो मच। हाय एवरीबॉडी, गुड मॉर्निंग। मुझे लगता है कि ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, अच्छा काम कर रहा है। 99% आपको प्योर वाटर मिल रहा है, तो इससे अच्छा क्या चाहिए आपको। सो अच्छा खाना, अच्छा पानी और अच्छी हवा, तीनों अगर आपको मिलती है, दैट्स व्हाट हेल्थ इज़ ऑल अबाउट। सो इस प्रोडक्ट को प्रमोट कीजिए और हर एक घर में ये नेसेसिटी है, उन घर तक पहुँचिए। थैंक यू सो मच। एंड आई एम सो सुपर एक्साइटेड अबाउट द प्रोडक्ट बिकॉज ये प्रोडक्ट हमें सबसे क्लीनेस्ट वाटर प्रोवाइड करने वाला है। और पूरे प्रेजेंटेशन में मुझे एक चीज़ समझ में आई है कि इट इज़ वैल्यू फॉर मनी। जो भी प्राइस हम पे करने वाले हैं उसके सामने हमने सबसे क्लीन पानी हमें प्रोवाइड किया जाने वाला है। मुझे जो इस चीज़ में अच्छी लगी वो है कि यहाँ पे सारी टेस्टिंग हो चुकी है। देयर आर नो फॉल्स क्लेम्स, इट हैज़ ऑल बीन टेस्टेड बाय द लैब। और सबसे प्योर पानी जिसमें जितने भी केमिकल्स, पेस्टिसाइड्स, फर्टिलाइजर्स ये सब ऐड होते हैं हमारे नॉर्मल वाटर में, वो सारे एलिमिनेट किए जा रहे हैं। आर्सेनिक जैसी चीज़ें जो हमारे घर में बच्चों को, बड़ों को, जिनकी ब्रेन डेवलपमेंट पे भी इम्पैक्ट हो सकता है, वो भी इसमें एलिमिनेट किया जा रहा है। एंड इट्स गोइंग टू बी ऑसम प्रोडक्ट। आई एम गोइंग टू प्री बुक इट टुडे फॉर माय फैमिली। विश यू वेल्थ। थैंक यू सो मच।